मंच के होस्ट के अनुसार जब मेडिकल टीम ने पूरी तरह से घाव की जांच की तो पता चला कि उस आदमी की मसल्स नकली थे। वह पूर्व बॉडी बिल्डिंग चैंपियन अपनी असली मेहनत से नहीं बल्कि मांसपेशियां बढ़ाने वाले सिंथेटिक स्टेरॉइड का इस्तेमाल करके बना था। सच सामने आते ही दर्शकों का गुस्सा फूट पड़ा। सालों से जिसे वे एक सच्चा आइडल मानते थे वही झूठा निकला। लेकिन सबसे बड़ा झटका उसके बेटे को लगा, जिसने अपने पिता को आदर्श मानकर ही बॉडी बिल्डिंग की शुरुआत की थी। तभी पिता की हालत और भी ज्यादा बिगड़ने लगी। उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाने की कोशिश की गई, लेकिन गुस्साई भीड़ ने रास्ता नहीं छोड़ा। तभी एक महिला पुलिस अधिकारी ने माइक पकड़कर स्थिति संभाली और कहा, मैं नहीं जानती इसने क्या गलत किया है, लेकिन पेशेंट की क्रिटिकल कंडीशन में इमरजेंसी टीम को रोकना एक गंभीर अपराध है। उनके इस स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट से लोग शांत हुए और उन्हें रास्ता दिया गया। प्रतियोगिता के निर्णायक दौड़ते हुए ट्रॉफी लौटाने आए, लेकिन बेटे ने लेने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि अब उसे कुछ भी साबित करने की जरूरत नहीं थी।